होता है। आज हम ट्रेक को करने जा रहे हैं। ये और ये सामने जो लाइन आ रही है उससे हमने अंदर जाना है। हम फिर से जाए। तो ये हमें है लॉन्च करना पड़ेगा। तो करोगी और हमने आपे को कर लेना और हमने पीछे जाना है। और वो हमारा आखिरी है। तो ये हमें नीचे मोड़ लेने और ये हम पीछे जा रहे पीछे जाना है नीचे की तरफ। हम ये फिर हमें ये नीचे की तरफ ये हम जा रहे हैं। और ये हमारा आखिरी है। तो ये हमने लैंडिंग की। और ये हम नीचे जा रहे हैं, हमें उड़ना पड़ेगा। और ये हम हो गए। हमें अभी जाना है।
ये है पीछे। चेक पॉइंट है और ये एक और हमारा चेक पॉइंट है। One target remaining. और ये हमारा आखिरी चेक पॉइंट है। Great job. ये हमारा लेवल कंप्लीट हो गया। टेक ऑफ कर लिया। One target remaining. अब ये हम आखिरी चेक पॉइंट लेने जा रहे हैं। Great job. तीसरा लेवल भी कंप्लीट कर लिया। ये हमने टेक ऑफ कर लिया। ये हमने टाइप बंद कर लिए। और ये हमने फिर से जाना है। One target remaining. और ये हम फिर से जाना है। Great job. और हमने अभी टेक ऑफ करना। अब हम जाते चेक पॉइंट को लेने। अच्छा हमने बंद कर लिया और
को ऑफ कर लिया और ये हम चाहते हैं चेक पॉइंट लेने के लिए। ये हम मुर्गे और ये जाते हैं लेने के लिए। और वो लैंडिंग One target remaining. और वो लैंड आ गए और हमने लैंड कर दिया। Great job. हमारा 5 पार्ट हुआ। One target remaining. और ये हमने लैंड कर दिया। और ये हमने पानी फेंक दिया। Great job. और हम 6 लेवल पे आ गए। और ये
ये हमारा 10 लेवल है और ये हमारा आखिरी लेवल है। ये हमने टायर अंदर कर लिया। और ये हमारा 10 लेवल कंप्लीट हो गया। Great job.